अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे पास एक सेल फ़ोन आया है नोकिया 1200। तो इसका मसला देखते हैं क्या है। अगर आपको कोई भी वीडियो मोबाइल का मसला आता हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो मिल सके। नोकिया का मोबाइल मॉडल 1200, इसका क्या मसला भाईजान। आईफोन और ब्लैक ला। इसको हम पहले खोलेंगे कि इसको क्या मसला बोलती। एक तो इसका हड्डी टूटा हुआ है, ये भी नहीं लग रहा ये नहीं लगना, ये नहीं लगना। ये रहा। T4 सारे अलग लगे ने, आईफोन का लग गया थे। ये कोई नहीं लग रही। कुछ तो पेच ऐसे ढीट होते हैं कि खोलने का नाम ही नहीं लेती। दो मिनट बना ले, वीडियो ही बनाई जाना तुम्हें। फ्लास्क से खोलती। वो पहली मूवी उड़ी सी थी, पहला उसका फ्लास्क को। किसी अच्छे भाई ने तोड़ फोड़ के रख दिया इस मकारा का।